हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे OnePlus 13 एंड 13R के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सॉल्व साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, साउंड आपको प्राप्त नहीं हो रहा है, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स एंड साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको पहले तो साइलेंट मोड का ऑप्शन दिया जाता है। तो अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन इनेबल होगा, ऑन होगा, तो आप इसे स्टेप से डिसेबल कर दीजिएगा। एंड उसके बाद आप वाइब्रेट ऑन रिंग के ऑप्शन को ऑन कर दीजिएगा। तो इससे होगा क्या कि आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होगा तो आपके फ़ोन में रिंगटोन्स के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा। एंड यहाँ से आप वॉल्यूम्स को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम वगैरह। एंड यहाँ से गाइस आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन से नोटिफिकेशन टोन सेट है या नहीं। तो गाइस आप स्टेप से सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।